के बहुत इजीली चल रहे हैं। आज हम बिना खोले साकर को ऊपरी से टाइट करने का तरीका बताएंगे। ये देखिए ऐसे ज्यादा सभी खाते में जा रहा है, खटखट आवाज कर रहा है। और तो हमारी इंजेक्शन की मदद से, स्टूडेंट की मदद से देखिए ऊपरी से जो है इसको टाइट करेंगे। गाजी जब खोलो जैसा जरा जरा, ये मैं खुलवा रहा हूँ, ये खोलो, ये खोलो, ये खोलो खोल। और ये सुई को हम हटा लेते हैं, सुई की जरूरत नहीं है। सुई को हटा लिया है हमने। खोलो फटाफट हटा देंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसको हम लोग जो है ऐसे झुका लेंगे और यहाँ से टाइट कर लेंगे। टाइट होगा तो पानी की मदद से इसको टाइट कर लेंगे। साइड हो गया, टाइट हो गया। अब तो डालने क्या उसको बोलने दो। चलो चलो इसको खोल लेंगे। तो साकर में थोड़ी आयल बढ़ा देंगे हम, उससे ये थोड़ा टाइट हो जाएगा, ये खटखट की आवाज बंद हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये जो है आयल, इसमें साकरी आयल डालें। बहुत लोग मिस्त्री क्या करते हैं, इंजन आयल डाल देते हैं। इंजन आयल बिल्कुल बेकार हो जाता है, इंजन आयल की वजह से साकर बेकार हो जाता है। ये हमारे पास जो है ये साकर आयल है। चिलिन की वजह से क्या होगा, इसके अंदर साकर आयल आराम से चला जाएगा। और इससे क्या होता है, अगर ऐसे आप डालेंगे तो पूरा खोलना पड़ेगा। देखिए इससे आराम से जा रहा है इजीली एकदम। डाल के देख लेंगे बांध के। अभी वीडियो को स्किप करेंगे। और अपने ऊपर से देखिए पेचकस से जो है दबा रहेंगे, तो फिर जो है ऐसे कस लेंगे। कुछ कसने के लिए हमें कवर प्लास्टर सारा लेना पड़ेगा, क्योंकि जिसमें बार बार जाएगी नहीं। कवर प्लास्टिक हमने खोला था, तो कवर प्लास्टिक को जो है कसेंगे। ऊपर का बोर्ड लगा जरा, चलो ये ऊपर का बोर्ड लगा लेंगे। एक साकर देखिए हमने कंप्लीट कर लिया है। अब उधर वाला भी साकर कंप्लीट करेंगे। जितना इधर डालें उतना उधर भी डालें, आयल बराबर से डालें। कम ज़्यादा होगा तब भी दिक्कत चलेगा। और अगर साकर लीक कर रहे हो तो पूरा खुलवा के बनाया, ऐसे फिर दिक्कत करेगा। ये देखिए इसके साकर को लीक नहीं करने, तभी हमने ऊपर से बना रहे हैं। हमने कई गाड़ियों में ऐसे किया है, आवाज बंद हो जाती है। हम लोग जो है देखो दोस्तों, हम लोग जो है फिर से इसमें जो है दूसरे वाले में भी यही कर रहे हैं। धीमे धीमे जो है इसको जो है आयल डाल रहे हैं। देखिए पूरा पड़ गया है। अब इसको भी बांध के फिर दिखाते हैं। बना लो चलिए। देखिए फ्रेंड्स, इसकी आवाज जो है कम हो गई है। ये साकर भी बढ़िया चलने लगा। ये देखिए पहले जो है करंट से जब चला रहा था बैठ जा रहा था, ये टाइट हो गया, आवाज इसकी बंद हो गई है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें।